कौआ की कहानी। कहानी का संदेश सहयोग की महत्ता। बहुत समय पहले की बात है, एक सुंदर जंगल में एक आत्ममुग्ध कौआ बसने आया। इस कौए का आकार और रंग उसके सबसे आकर्षक बनाते थे, लेकिन उसकी बदली हुई आदतें उसको एक अद्भुत तरह के स्वार्थी बना दी थी। एक दिन उसने एक झूला पर एक खूबसूरत चिड़िया को देखा जो एक टूटी हुई पंख से लड़ी हुई थी। चिड़िया बेहद दुखी थी और उसकी मदद की आशा कर रही थी। कौआ ने चिड़िया से पूछा, तुम्हारी क्या परेशानी है? चिड़िया ने दुखी मन से कहा, मेरे पंख टूट गए हैं और मैं अब उड़ नहीं सकती। कौआ ने खुशी खुशी से अपनी मदद की पेशकश की, मैं तुम्हारी मदद कर सकता हूँ। मैं तुम्हारे लिए खाना लाऊंगा, लेकिन मुझे उसका कुछ सामान्य विरोध नहीं चाहिए। चिड़िया ने खुशी खुशी सहमति दी और कौए की मदद से अपने पंखों को ठीक करने में सफल रही। कुछ दिन बाद चिड़िया फिर से खुद को उड़ते हुए पाई। उसने कौए का आभार व्यक्त किया और उसका मित्र बन गया। कौआ, जो पहले स्वार्थी था, अब दोस्त की मदद के लिए हमेशा तैयार रहता था। वह समझ गया कि सहयोग ही सबसे महत्वपूर्ण होता है और स्वार्थीता केवल अस्तित्व की कमी करती है। कहानी का सार ये है कि इस कहानी से हमें यह सीखने को मिलता है कि सहयोग और दूसरों की मदद करने का आभार जीवन में महत्वपूर्ण है। स्वार्थीता केवल हमारे व्यक्तिगत लाभ के लिए नहीं होती, बल्कि हमें दूसरों की मदद करके अच्छा मानव बनना चाहिए। अगर आपको ये कहानी अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और भी अच्छी कहानी सुनने के लिए जल्दी से सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। अगर आपने सब्सक्राइब किया है तो थैंक्स।